दोस्तो यह है रफी साहब का संगीत सफर सुजीत कुमार जी के साथ दोस्तो रफी साहब ने सुजीत कुमार जी के लिए लगबग 14 गीत गाया है जिसमें सबसे पहले 1966 में फिल्म आई लाल बंगला इस फिल्में रफी साहब ने एक गीत गाया है सुजित कुमार जी के लिए जिसके बोल है हसीन वादियो फिजाओं से कह दो फिर 1967 में फिल्म आई लंबू इन हांग कॉंग इस फिल्में रफी साहब ने दो गीत गाये पहला गीत ये काली काली जुल्फें और गोरा गोरा चेहरा इस फिल्म का दूसरा गीत आशा जी के साथ में है जिसके बोल है मेरे दिल का दिल मेरी जान की जान फिर 1967 में ही फिल्म आई सबका उस्ताद इस फिल्मे रफी साहब ने दो गीत गाया है सुजीत कुमार जी के लिए जिसमें पहला गीत आशा जी के साथ में है गीत के बोल है मेरी दुलहन आई संग डोली न कहार और दूसरा गीत पिलादे मगर शर्त ये होगी साथी फिर 1969 में फिल्म आई गुंडा इस फिल्मे रफी साहब ने एक गीत गाया है जो सुमन कल्यानपुर के साथ में है जिसके बोल है हाँ हमने प्यार किया कहदे जमाने से और 1970 में फिल्म आई मंगू दादा इस फिल्मे रफी साहब ने एक गीत गाया है जिसके बोल है जितनी हसीन हो तुम उतनी ही बेवफा हो और 1971 में फिल्म आई एक दिन आधी रात इस फिल्म में रफी साहब ने दो गीत गाया पहला गीत आप आए तो उजाला सा हुआ मैं फिल्म है और दोस्तों इस फिल्म का दूसरा गीत जो आशा जी के साथ में है इस गीत में रफी साहब की आवाज मोहन चोटी वल्दे मेहता और सुजित कुमार पर पिक्चराज की गई है गीत के बोल है सामने आ पर्दा हटा और 1971 में फिल्म आई Murder in Circus इस फिल्म में रफी साहब ने तीन गीत गाए पहला गीत पर्दा जरा हटाओ फिर कोई बात हो और इस फिल्म का दूसरा गीत फीमेल सिंगर स्यामा के साथ में है जिसके बोल है बोलो बोलो तुम मेरे हो और तीसरा गीत हेमाली के साथ में है जिसके बोल है तुमको पसंद हो तो तुझे दिल्रुबा कम और फिर 1972 में फिल्म आई पूजा और पायल इस फिल्म में रफी साहब ने एक गीत गाया है जिसके बोल है ये तो मुम्किन ही नहीं के मैं बहक जाऊंँ और फिर 1979 में फिल्म आई तीन चेहरे इस फिल्म में रफी साहब ने एक गीत गाया है जो उशा मंगेशकर के साथ में है जिसके बोल है कहने पे गर में आया एक बात कहूंगा तो दोस्तों ये था रफी साहब का संगीत सफर सुजीत कुमार जी के साथ फिर मिलेंगे अगली वीडियो में जब तक के लिए खुदा हाफिज